अस्सलाम वेलकम बैक टू एनएच होलसेल। कैसे हैं आप सब। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बॉर्न बेबीज़ के कपड़े वॉश करने के लिए बड़ी बेहतरीन प्रोडक्ट टरबाइन मिनी वॉशिंग मशीन। देखें जी, ये इसका यूएसबी पोर्ट है। मैं इसको चला के दिखाता हूँ। ये देखें, इसकी आप स्पीड चेक कर लें। ठीक है जी, ये इसके वैक्यूम्स दिए गए हैं। ये आराम से पानी की बाल्टी, वॉश बेसन, पानी के टब में आराम से स्टिक हो जाएंगे और अल्हम्दुलिल्लाह करंट वरंट से बेफिक्र है। इसमें कोई ऐसा मसले वाली बात नहीं है। इसके जो प्राइस है सिर्फ और सिर्फ 1200 रुपये, 1200 रुपीज़ इसके प्राइस हैं, होलसेल प्राइस हैं। यहाँ पे आप एक पीस लें या बल्क में लें, सब मिलेगा होलसेल में। तो जल्द से जल्द आएँ, हमारी एनएच होलसेल वेबसाइट विज़िट करें।